नमस्कार, मैं डॉक्टर विनीत त्यागी। आई एम अ चाइल्ड स्पेशलिस्ट एंड आई एम प्रैक्टिसिंग इन ग्रेटर नोएडा सिंस लास्ट 20 इयर्स। जो बीमारियां चल रही हैं उसमें बच्चों में कॉमनस बीमारी जो है वो खांसी, जुकाम, बुखार, ये काफ़ी बच्चों को हो रहा है, जिसको हम इन जनरल फ्लू या फ्लू लाइक इलनेस का नाम देते हैं। अब इसके बारे में आज जो हम अपनी प्रैक्टिस में भी देख रहे हैं कि लोगों में बहुत कन्फ्यूजन है, कन्फ्यूजन के साथ डर भी है। इसमें बहुत सारे वायरसेस हैं जो इस तरीके के सिम्टम्स करते हैं, जैसे कि एडिनो वायरस, आरएसवी वायरस, फ्लू वायरस जिसको इन्फ्लुएंजा वायरस कहते हैं, उसमें H1N1, H3N2, कोविड, बहुत सारे वायरसेस हैं जो सिमिलर सिम्टम्स पैदा करते हैं। अब इसमें लक्षण तकरीबन तकरीबन सब वही होते हैं कि बहुत हाई ग्रेड फीवर आता है, ठंड के साथ कभी पहले 48-72 घंटे ठंड लग के बुखार आता है, इसमें उल्टी, जुकाम, खांसी, दस्त सब होता है, ठीक है। और हमें एक डर ये होता है कि सबको कि ये कोविड है, ठीक है। पर ज़्यादातर केसेस ये H3N2 के हैं। इवन ये H3N2 है तो उससे हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये हाई ग्रेड फीवर ज़रूर करता है, 1-2 दिन बॉडी पेन, 3-4 दिन इसमें बॉडी पेन काफ़ी रहता है, लेकिन ये एक सेल्फ लिमिटिंग डिजीज़ है। सेल्फ लिमिटिंग डिजीज़ का मतलब ये होता है कि ये बीमारी मैक्सिमम नंबर ऑफ केसेस में अपने आप ज़्यादातर बिना किसी दवा के ठीक हो जाती है। मकसद आपको ये बताना ज़रूरी है क्योंकि इसमें हम ये एक पैटर्न देख रहे हैं कि पेशेंट बहुत ज़्यादा ओवर मेडिकेशंस कर रहे हैं खुद से ही और सेल्फ मेडिकेशंस कर रहे हैं। अननेसेसरी एंटीबायोटिक लेना, अननेसेसरी इन्वेस्टिगेशंस कराना, ये अपनी तरफ से करना ये अवॉइड करें। इनफैक्ट मोस्ट ऑफ द डॉक्टर्स नो कि इन केसेस में इन्वेस्टिगेशंस की भी ज़रूरत नहीं होती है। ये पता करके कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता है कि ये H1N1 है कि H3N2 है कि कोविड है कि आरएसवी है कि एडिनो है, क्योंकि ज़्यादातर में ये सेल्फ लिमिटिंग है, 3 से 5 दिन में अपने आप ठीक हो जाते हैं। और ये इन्वेस्टिगेशन सिर्फ सीवियर केसेस के लिए ही इन जनरल एडवाइजेबल हैं। तो आपको ऐसे केसेस में घबराने की ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, घर पे सेल्फ मेडिकेट मत कीजिए। मैक्सिमम जो आप घर पे ले सकते हैं वो जो बुखार की दवा, खासकर पैरासिटामोल जैसी दवाइयाँ, ये आप लीजिए। पानी खूब पीजिए, बच्चे को पानी खूब पिलाइए, हाइड्रेशन नॉर्मल रखें, घर पे स्टीम दे सकते हैं आप, या कफ एंड कोल्ड की जो जनरल मेडिकेशंस आपको कभी डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब की होगी वो आप कभी कभार एक आध दिन के लिए घर पे दे सकते हैं अपनी तरफ से। बट अगर खांसी लंबी चलती है या हाई ग्रेड फीवर चलता है 3 दिन से ज़्यादा, तो डॉक्टर को कंसल्ट करें। टेक होम मैसेज मेरा इसमें यही है कि आप फ्लू के सिम्टम्स में घबराइए मत, ये ना सोचें कि क्या हो गया है, कहीं कोविड तो नहीं हो गया, कहीं H3N2 तो नहीं हो गया। अगर ये कोविड भी है, H3N2 भी है, तो मैक्सिमम केसेस दे आर माइल्ड, और ये रूटीन कफ कोल्ड जैसे ही 2 से 5 दिन में अक्सर ठीक हो जाते हैं, विदाउट एनी इन्वेस्टिगेशन, विदाउट मच मेडिकेशन। इनफैक्ट पहले 3 दिन आपको डॉक्टर के पास भी कुछ खास जाके करने की ज़रूरत नहीं है। अगर फीवर 3 दिन से ज़्यादा चलता है तो आप एक डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, या कोई कॉम्प्लिकेशन आपको लगता है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। ये जो वायरल केसेस आजकल चल रहे हैं जिनका हम डिस्कशन कर रहे हैं, इनमें मेन खतरा जो दे कैन प्रूव डेंजरस आर टू दोज पीपल जो कि हाई रिस्क कैटेगरी, जिनको हम कहते हैं। हाई रिस्क कैटेगरी का मतलब होता है वो पेशेंट्स, बच्चे या एडल्ट्स जिनको कोई क्रॉनिक डिसीज़ है, हार्ट डिजीज़, लंग डिजीज़, एस्थमा, डायबिटीज़, या बच्चों में हम कहें 1 साल से नीचे के बच्चे, या वो बच्चे जिनको कोई भी क्रॉनिक प्रॉब्लम है, जिनकी उनकी लंबे समय से दवाइयाँ चल रही हैं, क्योंकि इन बच्चों की इम्यूनिटीज़ कम होती है, तो इन बच्चों में खासकर ये इलनेसेस जो हैं थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर सकती हैं, बच्चों को सीरियस कर सकती हैं। इन केसेस को थोड़ा सतर्क रहने की ज़रूरत है। अगर आपका बच्चा एक नॉर्मल हेल्दी चाइल्ड है and he just gets cough and cold and fever, then please don't panic. बहुत सारे मिथ्स चलते हैं कि भैया नारियल पानी पिला दें, पपीते का जूस पिला दें, ये दे दें, फलानी चीज़ें दे दें, या कोई काढ़ा पिला दें। ये सारी चीज़ें हम पैनिक में करते हैं। ट्रस्ट मी, मोस्ट ऑफ द वायरल इन्फेक्शंस दे डोंट इवन नीड एनीथिंग एक्सेप्ट फॉर पैरासीटामोल, ठीक है। ज़्यादातर वायरस केसेस खासकर बच्चों में ये अपने आप ठीक हो जाते हैं। जब से धरती है तब से इसी तरीके से इंसान के बच्चे जुकाम, खांसी, बुखार के शिकार होते हैं और वो धीरे धीरे ठीक हो जाते हैं। एक बच्चा ज़्यादातर अपनी लाइफ में मैक्सिमम नंबर ऑफ कफ एंड कोल्ड
जो होते हैं उसको फर्स्ट 5 ईयर्स ऑफ लाइफ में होते हैं, ठीक है। एंड दिस इज़ हाउ इट हैज़ ऑलवेज बीन, जब से धरती ऐसे ही चल रहा है, जब तक धरती रहेगी ऐसे ही होगा। ये एक तरीके का इम्यूनिटी डेवलपमेंट का पैटर्न है। प्रॉब्लम ये भी है कि आजकल माँ बाप को एक एक्सपेक्टेशन होगी कि बच्चे को कभी जुकाम खांसी बुखार ना हो, ऐसा नहीं होता। आपके बच्चे को ऑन एन एवरेज पहले 5 साल में 5 से 7 बार जुकाम खांसी बुखार होना एक नॉर्मल पैटर्न है। हम जब 5 से 7 बार कह रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि अगर 8 बार हो गया तो एबनॉर्मल है। 5 to 7 टाइम्स इज एन एवरेज। व्हाट वी नीड टू मेक श्योर कि जब भी आपके बच्चे को जुकाम खांसी बुखार हो, वो यूजुअली ही डज नॉट लैंड अप इन कॉम्प्लिकेशन, और एंटीबायोटिक के बिना अगर वो ठीक हो रहा है देन इट्स एवरीथिंग इज फाइन। अगर आपके बच्चे को रूटीनली एंटीबायोटिक की ज़रूरत पड़ रही है, देखिए एंटीबायोटिक खिलाना अलग बात है कि ज़रूरत नहीं भी है तो भी आप खिला रहे हैं। अगर आपका बच्चे को वाकई में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो रहे हैं बार बार, तो वो थोड़ा सा कंसर्निंग है। अदरवाइज वायरल हो रहे हैं तो उसकी चिंता मत कीजिए। और खासकर इस सीज़न में जिसमें वायरल बहुत इन्फेक्शंस प्रिवेल करते हैं, इसमें आपके बच्चे को अगर महीने में 2-3 बार भी जुकाम खांसी बुखार हो जाए, इसका मतलब ये नहीं कि उसकी इम्यूनिटी कम है या उसको कोई एबनॉर्मलिटी है। सो डोंट वरी, डोंट गेट इनटू द मिथ्स कि भैया ये खिलाने से ठीक हो जाएगा या इम्यूनिटी बढ़ जाएगी। ऐसा नहीं है। वायरल इन्फेक्शन देमसेल्फ लीड्स टू इंक्रीज इन इम्यूनिटी। ओके, इट्स अ पैटर्न, नेचुरल पैटर्न। फ्लू वैक्सीन के बारे में एक है कि भैया हम फ्लू वैक्सीन लगा सकते हैं क्या। वो एडवाइजेबल है हाई रिस्क पेशेंट्स के लिए। आप रूटीनली जिन बच्चों को बहुत फ्रीक्वेंट प्रॉब्लम होती है, एलर्जी, अस्थमा या क्रॉनिक इलनेसेस हैं, या 1 साल से नीचे 5 साल से नीचे हैं, एडवाइजेबल है कि आप लगा सकते हैं, ठीक है। बट डोंट एक्सपेक्ट एनी वंडर्स फ्रॉम एनी मेडिकेशन और एनी वैक्सीनेशन कि उसके बाद आपके बच्चे को जुकाम खांसी बुखार नहीं होगा। ऐसा नहीं है। आप ये ध्यान रखें कि ये रूटीन पैटर्न होता है। अदरवाइज दिस इज़ नॉट एबनॉर्मल। थैंक यू वेरी मच।